बंदर और किसान खूब मेहनत करके डेजर्ट में एक घर बनाते हैं। यह बंदर दूर दूर से भोजन और पानी लाता है। तो किसान भी बहुत मेहनत करके ईंटों को लाता है और फिर घर बनकर तैयार हो जाता है। एक दिन किसान और बंदर आराम कर रहे होते, तभी बहुत तेज बाढ़ भी आ जाती है और किसान का घर डूब जाता है। और यह देखकर बंदर रोने लगता है।